अस्सलामुअलैकुम। यहाँ पर हम बना रहे हैं शामी कबाब। माउथ मेल्टिंग है और हाथों से छुएंगे बिखर जाएंगे, मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। तो इसके लिए मटन और चने की दाल ले ली है। और अच्छा, इस वीडियो की और ये कुछ खड़े गरम मसाले गए, और इस वीडियो को फुल रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख लीजिएगा। और देखिए, ये ना बहुत मज़े के कबाब है और आप इसको रमज़ान स्पेशल समझ लीजिए। रमज़ानों के लिए बना कर रख लीजिए तो आपका टाइम बहुत ज़्यादा बच जाएगा। और इतना लजीज है कि मैं क्या बताऊँ। ये कुछ खड़े गरम मसाले हैं जिसका पेस्ट बना लिया है और इसको कबाबों में ऐड कर देंगे। और जो मैंने कबाब का बैटर बनाया था उसको भी यहाँ पर पीस लिया है। और ये देखिए, इसको ना बारीक बारीक प्याज वगैरह काट कर और इस तरीके से कबाब बना कर रख लिया। और अच्छा, यहाँ पर ना आप इसको इस तरीके से फ्रीज़ भी कर सकते हैं तो आपके रमज़ान में और भी आसानी हो जाएगी। और अगर आप मेरी रेसिपी यूज़ करके बना रहे हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर टैग करना मत भूलिएगा। मेरी फुल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक मौजूद है। अल्लाह हाफ़िज़।